अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हमारा लेक्चर नंबर 19 है, हाउ टू ऐड साउंड इफ़ेक्ट। ये उसी सीरीज़ की नेक्स्ट वीडियो है जिसमें हम ऑडियो फाइल्स, लिप सिंक और ये वो सारे काम करें, म्यूज़िक लगाना। इसी के अंदर मैं आपको हाउ टू ऐड साउंड इफ़ेक्ट्स एंड म्यूज़िक दोनों ही बता दूँगी। अब क्या है कि हमें ये देखें, अगर मैं आपको यहाँ से प्ले करके दिखाती हूँ, अभी बल्कि आपने देखा भी होगा कि स्टार्टिंग में आपको कुछ साउंड जो हैं वो सुनाई दिए हैं। अब ऐसा है कि यहाँ मुझे ये बंदा जो है वो वॉक कर रहा है, ठीक है। ये बंदा वॉक कर रहा है और मुझे यहाँ पे वॉक की आवाज़ आती है। ये मैं प्ले करती हूँ इसको। ठीक है, अब ये देखें, मुझे यहाँ पे वॉक का लगाना था, यहाँ पे मुझे परिंदों की बर्ड्स की आवाज़ लगानी थी। देखिए मैं बर्ड की आवाज़ कैसे लगाऊंगी। ये बर्ड्स मैंने लिए थे, ठीक है। ये आप जो है, मैं इस सीन को थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा क्लियर पता चले, ठीक है। और ये जो है, इनकी टाइमिंग में मैं बढ़ा देती हूँ, इनकी मूवमेंट की टाइमिंग जो है वो मैं बढ़ा देती हूँ। उससे क्या होगा कि आपको ज़रा थोड़ा क्लियर पता चल जाएगा। ये ऑलरेडी 8 मिनट की है, काफ़ी है, मोर देन इनफ है, ठीक है। अब ये है कि मैं इस सीन को, इस कैमरा मूवमेंट को इसके पैरेलल कर देती हूँ। ये देखिए, यहाँ पे अब ये देखें, ये परिंदों की आवाज़ है। ये सिर्फ मुझे कैसे लगानी है, मैं यहाँ से डिलीट करके आपको दिखाती हूँ। ये मैंने पहले से लगाई हुई थी ताकि वीडियो ज़्यादा ही लंबी ना हो जाए। और क्योंकि इंटरनेट भी कुछ बहुत स्लो आ रहा है, हालांकि पहले बहुत अच्छी स्पीड थी। सॉफ्टवेयर इतने स्लो काम कर रहे हैं इंटरनेट की मेहरबानियों से। अब आप ये देखें, यहाँ पे आप म्यूज़िक में आएंगे, यहाँ पे साउंड इफेक्ट में आए, यहाँ पे आप बर्ड्स लिखें, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आ रहा है एफएक्स, जिसके साथ एफएक्स लिखा होता है ना इसमें, वो क्या है, वो साउंड इफेक्ट है। बाकी जो है वो सिंपली म्यूजिक वगैरह है। आप इसको जहाँ जिस सीन में लगाना है उस सीन में ऐसे क्लिक करें और फिर इस म्यूजिक को क्लिक करें तो ये लग गई है। ये 2 दफ़ा लग गई है, मुझे 2 दफ़ा ही चाहिए थी, 2 से 3 दफ़ा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा नीचे ड्रॉप डाउन करती हूँ ताकि मुझे पता चले कहाँ पे वो गई है। यहाँ से थोड़ा सा ड्रॉप डाउन करते हैं। ये देखिए, ये 2 आवाज़ें हैं इधर, और इसको भी मैं इसके बैलेंस कर लेती हूँ ताकि मुझे पता चले। सॉरी, ये थोड़ा ना मसला कर रहा है सॉफ्टवेयर, इंटरनेट के इश्यूज़ की वजह से। इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। इसी को आप करें कॉपी और फिर आप करें कंट्रोल वी, इस तरह, ठीक है। और इसको आप यहाँ पे रख दें, या फिर आप इसको ड्रैग भी कर सकते हैं। जैसे ड्रैग कैसे, ऐसे रख के और आप ऐसे खींच भी सकते हैं इसको एक ही सिंगल में, लेकिन मैंने 3 दफ़ा लिया। आप इसे ड्रैग भी कर सकते हैं। अब इसका प्रीव्यू करें, देखिए। अब ये प्रीव्यू मैं बाद में करती हूँ एक साथ, क्योंकि थोड़ा टाइम लग जाएगा। ये अब अगला सीन है। अगले सीन में मुझे ये ट्रैफिक का शोर है, ये सिटी है। तो यहाँ पे मैं जो है सिटी ट्रैफिक लगाती हूँ तो मुझे नहीं मिलता इसका साउंड इफेक्ट। ये बियॉन्ड में नहीं है इसका साउंड इफेक्ट ना, मैंने पहले भी देखा है। और ये देखें, ये आवाज़ें हैं, इसमें इसका साउंड इफेक्ट नहीं है। जब आपको साउंड इफेक्ट नहीं मिलेगा तो आपने क्या करना है, आप किसी भी फ्री वेबसाइट पर जाएं। वैसे ये पिज़्ज़ा बेक वेबसाइट है, इस पे मतलब काफ़ी सारे आपको जो है वो मिल जाएगी। मैं यहाँ लिखती हूँ सिटी ट्रैफिक, सिटी नॉइज़ लिख दूँ, सिटी ट्रैफिक लिख दूँ, तो मेरे पास जो है कोई साउंड इफेक्ट जो है वो इससे रिलेटेड जो है वो आ जाएगा। ये देखें, ये सिटी ट्रैफिक आ रही है आउटडोर। आप यहाँ से डाउनलोड करें और ये डाउनलोड हो जाएगी। अब आप क्या करें कि यहाँ पे आके आप इस आवाज़ को जो है वो अपलोड करें, तो ये देखें आपके पास सिटी ट्रैफिक की आवाज़ जो है ना वो आ रही है।
ये म्यूज़िक लग गया, मैं इसे डिलीट करती हूँ। डिलीट करके मैं ये साउंड इफेक्ट है सिटी ट्रैफिक का, और मुझे ये सिर्फ इतना चाहिए, मुझे इतना लंबा चौड़ा नहीं चाहिए। मैं यहाँ पे रखूँगी, स्प्लिट करूँगी, और ये बाकी का जो है इसे मैं डिलीट कर दूँगी। ठीक है, अब ये देखें, बाकी यहाँ पे ये वेजिटेबल ये खातून काट रही है। ठीक है, तो इसकी वेजिटेबल पीलिंग की मैंने पिज्ज़ा बे से ही इसके साउंड इफेक्ट लिया। ये थंडर है, अब ये रेन हो रही है, बारिश है गरज बरज के साथ। तो मैंने ये साउंड इफेक्ट में गई, मैंने यहाँ पे थोड़ा ड्रैग किया नीचे, सॉरी, ये मैं साउंड इफेक्ट में आई, यहाँ पे आके मैंने लिखा रेन। रेन से रिलेटेड अगर कोई भी होगा, ये देखिए ये म्यूज़िक है, आपने क्या करना है, यहाँ पे ये देखिए ये साउंड इफेक्ट आ रहे हैं, एम्बियंस फाउंटेन थंडर। मुझे ये थंडर वाली लगानी है। ये देखिए मैंने थंडर वाली क्लिक की, यहाँ पे आ गया। ये मैंने पहले से लगाई थी, मैं इसे डिलीट कर देती हूँ। यहाँ पे आपको सिर्फ इतनी चाहिए, तो मैंने क्या किया, इसको स्प्लिट कर दिया, और बाकी की जो मुझे नहीं चाहिए मैंने उसे डिलीट कर दिया। अब हम ज़रा पूरी वीडियो को प्रीव्यू करके देखते हैं, और आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह के हमने साउंड इफेक्ट लगाए हैं। और ये ऐसे हम कहानियों में, स्टोरीज़ में ज़्यादा इम्पैक्टफुल करने के लिए अपने साउंड इफेक्ट लगाते हैं। और साउंड इफेक्ट के बगैर तो आपकी वजह से वो स्टोरी वीडियोस भी कोई इतनी अच्छी नहीं बनती। तो अपनी वीडियोस को बहुत अच्छा बनाने के लिए इसमें साउंड इफेक्ट लगाएं। अगर बियॉन्ड में आपको नहीं मिलते तो आप गूगल भी कर सकते हैं, और पिज्जा देती आपको। ये देखिए, अभी हम यहाँ से प्ले करते हैं तो हमें ये वॉक जो है वो नजर आता है। ये परिंदों की आवाज़ है, आपके शहर का नॉइस है।